السلام علیکم, میں ہوں شیخ زوار رضا جاوا, آپ کا اپنا اسٹرالوجر. حمد و ثنا رب العزت کی, درود و سلام محمد و آل محمد, صلی اللہ محمد و آل محمد. لیو ویکلی ہورسکوپ 6 to 12 اکتوبر, آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزرا؟ لیو, امید کرتا ہوں بفضل تعالیٰ آپ خیریت سے ہوں گے. ویڈیو اس ہفتے کی سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی ایک بات, دو سوال میرے اسپیشلی آپ کے لیے, اور چونکہ یہ اس کا تعلق ڈائریکٹ آپ سے ہے اور آپ کی بہت اہم چیزوں سے. ایک تو یہ کہ پچھلے ہفتے میں جو ہے وہ شمسی گرہن ہوا, تو کیا آپ نے نماز کسوف صرف ادا کی؟ میں نے کچھ خاص ورد آپ کے لیے بتائے تھے, وہ آپ نے ادا کیے, صدقات بتائے تھے وہ ادا کیے. اگر کر لیے تو بہت اچھا ہے, اور اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیے تو پہلی فرصت میں یہ ضرور کیجئے. دوسرا, میں نے جو ہے وہ قمر ترکب کے بارے میں بھی آپ کو بتایا تھا, جو کہ آپ کے ذائقے کے چوتھے گھر میں ہوتا ہے, وہ بھی اسٹارٹ 4, 5, 6, 3 دن. سو آپ نے اس کا صدقہ بھی جو ہے وہ دینا. یہ ویڈیو چونکہ آپ کے پاس پہلے آ گئی ہوگی, تو اگر آپ نے ابھی تک نہیں دیا تو وہ صدقہ بھی لازمی دیجیے گا, یہ آپ کے لیے بے حد ضروری ہے. آج کی ویڈیو میں آپ کو کچھ چیزیں جو پلانٹس کی نظرات بن رہی ہیں وہ بہت اہم ہیں, اس کے بارے میں گائیڈ کروں گا, بالخصوص مرکری اور مارس کی, اور پھر مرکری اور جوپیٹر کی جو ہے نظرات, یہ بہت ہی اہم ہیں. میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو مرکری کی ایک تربیح بن رہی ہے مارس کے ساتھ, اور مرکری جو کہ آپ کے فائنینس کا لارڈ بھی ہے, آپ کے 11 گڈ لک کا بھی لارڈ ہے, یہ مارس کے ساتھ نظر بنا رہا ہے, یہ آپ کے لیے بہت اچھا جو ہے وہ نظر نہیں ہے. یہ آپ کو مینٹل سٹریس کی طرف لے کے جا سکتا ہے, آپ کے بیک اینڈ مائنڈ میں تھوڑی سی ایگریشن کے جو معاملات ہیں وہ ڈیولپ ہوں گے, جس کی وجہ سے آپ اپنے فائنینشیل معاملات میں کوئی غلط فیصلہ کر سکتے ہیں, یا آپ جو ہے وہ جس کو ہم کہتے ہیں اپنی ہوپس, اپنے ٹارگیٹس, ان کو اچیو کرنے کے حوالے سے جو ہے کچھ معاملات جو وہ ڈسٹرب آپ کر سکتے ہیں. پھر یہ آپ کے کو یہ بھی شو کرتا ہے کہ یہاں پہ کچھ غلط فیصلہ آپ کا اس حوالے سے بھی ہو سکتا ہے, کہ این ممکن ہے کہ آپ جو ہے وہ امیگریشن کے حوالے سے, یا آپ آلریڈی اگر آپ کے اگینسٹ کوئی انکوائری چل رہی ہیں, یا آپ کی دوست جو آپ کی ہڈن اینمی کا رول ادا کر رہے ہیں, ان سب میں سے کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی. چونکہ اب مرکری اور مارس دونوں جو ہے وہ جب بھی نگیٹو بنائیں گے, تو مرکری چونکہ آپ کی تھاٹ سے ہے, آپ کی اسپیچ سے, اور آلریڈی زائج کے تیسرے گھر میں, تو آپ اس کو ریئیکٹ کریں گے. مارس اگریشن ہے, آپ کی اسٹرینتھ ہے, لیکن چونکہ یہ ڈیبلیٹیڈ ہے اور زائجے کے 12 گھر میں, تو اس کا سارے کا تعلق آپ کے لاشعور سے ہوگا. تو یہ چیزیں آپ کے لیے بہت اہم ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ, بہن بھائیوں کو بالخصوص, اپنے پیرنٹس کے ساتھ, اور اپنی فیملی جو آپ کے سبلنگس ہیں ان کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے آپ کو احتیاط کرنا ہے. آپ کے ذہن میں اگر کوئی پریشانی چل رہی ہے تو اس ایسی کنڈیشن میں ان کے ساتھ مت کیجیے. ہاں, میں آپ کو بتاتا ہوں یہاں پہ کیا ہوتا ہے, کئی بار یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ اگریسو ہو رہے ہیں, آپ ٹینشن میں ہیں, دوسرا بندہ اس کو نہیں پتا, وہ آپ کو پش اپ کرتا چلا جاتا ہے. تو ایسے میں کرنا کیا چاہیے؟ ایسے میں ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہم خود کو کول اینڈ کام رکھیں, اور ان کو جس طرح بھی ہو ان کے معاملات کو لنگر آن کریں, یا اپنی ان چیزوں کو اٹھا کے سائڈ پہ کریں اور ان کے معاملات کو جو ہے وہ ڈیل کریں. سو یہ لازمی ہوگا. اور گھر سواری, پراپرٹی کی تبدیلی, یا خرید و فروخت کے حوالے سے کسی بھی قسم کا فیصلہ اس ہفتے کرنا قطعی آپ کے لیے جو ہے وہ بہتر نہیں ہوگا. وینس کی جو ہے وہ اسی مارس کے ساتھ ایک نظر بن رہی ہے, لیکن اب نظر بن رہی ہے پازیٹیو. وینس جو کہ آپ کے تھرڈ کمیونیکیشن کا لارڈ ہے, وینس جو کہ آپ کے کیری روزگار کا لارڈ ہے, آپ کے گھر میں موجود یا چوتھے گھر میں موجود ہے, جو کہ آپ کا گھر ہے, آپ کے رہنے کی جگہ, تو یہاں پہ معاملات آپ کو بہتر ملیں گے, آپ کو فیملی سے سپورٹ بھی ملے گی, اور آپ کو ہمت بھی ملے گی, حوصلہ بھی ملے گا, آپ کو اسپرچل ٹریول کی طرف جو ہے وہ جا سکتے ہیں, جس کے مقصد جو ہے وہ آپ کی ہائر ایجوکیشن ہو سکتی ہے, یا کوئی آپ جو ہے وہ اسپرچویلٹی کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی ٹریول جو ہے کرنے کے لیے طرف جائے گا. دونوں صورتوں میں نالج آپ کو انشاءاللہ جو ہے وہ مل سکے گا. آپ اپنی بہترین پالیسیز سے اپنی فیملی میں, آپ کی سراؤنڈنگ میں, اپنے جہاں بھی آپ رہتے ہیں وہاں پہ اپنی عزت وقار میں انشاءاللہ اضافہ کر پائیں گے. اور یہاں پہ ایک چیز اور ہے, کچھ آپ کے اگینسٹ جو اینمیز ہیں ان کو ڈیفیٹ کرنے میں آپ کی فیملی جو ہے وہ آپ کو بھرپور جو ہے وہ سپورٹ ملے. اسی چیز کا ایک پہلو اور بھی ہے, اور وہ ہے کہ وینس میٹیریلزم کا جو ہے وہ پلانٹ ہے, اور مارس جو ہے وہ ہمت ہے, آپ کی کوشش ہے, آپ کی کریج ہے, آپ کی اسٹرینتھ ہے. تو یہ دونوں اگر بنائیں گے تو آپ کسی نہ کسی ایسی موومنٹ کی طرف ضرور جائیں گے جس سے آپ اپنی پراسپیرٹی کو, اپنی گریس کو جو ہے وہ ڈیولپ کر سکیں, آپ اپنے مٹیریلزم کے لیے جو ہے وہ ایفرٹ کر سکیں, اس کے لیے کسی چیز کی آپ بگننگ کر سکیں, یہ بہت اچھا ہوگا. رائٹنگ کے معاملات ہیں, اور آپ کو ٹریول بھی جو ہے پھر اس حوالے سے کر پائیں گے. تیسری نظر جو بہت اچھی بن رہی ہے وہ بن رہی ہے مرکری کے ساتھ جوپیٹر کی.
ये नज़र आपके लिए बहुत ज़बरदस्त जो है होने वाली है, चूँकि जुपिटर आपके साइड के 11वें गुड लक के घर में मौजूद है, 5वें घर का लॉर्ड होते हुए 8वें घर का लॉर्ड होते हुए, तो यहाँ पे ये नज़र आपकी कोशिशों को जो है वो और बढ़ाने में मदद देगी। आप अपने गोल्स को, अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए जो है वो अपनी कोशिशों की जो है इब्तिदा कर सकते हैं। ये कोशिशें आपकी जो है मुश्तरक मफादात के असूल के लिए भी हो सकती हैं, ये कोशिशें आपकी वरासती मामलात के हवाले से भी हो सकती हैं, ये कोशिशें बच्चों के साथ कम्युनिकेशन के हवाले से, असूल औलाद के हवाले से, इसके अलावा एजुकेशन के हवाले से ये आपकी बहुत अच्छी होगी। यहाँ पर यह आपके, मैं आपको एक मशवरा दूंगा, वो ये कि इस वक्त ऐसे लोगों से मशावरत करना जो किसी भी वाले से लॉ या जुडिशरी से मुतल्लिक हैं या जो है वो एजुकेशन सेक्टर में अपनी खिदमत अदा करें, तो उनके साथ मशावरत करना आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो साबित हो सकता है। आपको कई एक गोशे जो है वो वाजे होंगे आप जिसके ऊपर डिलीवर कर सकेंगे। फिर अगर आप का राइटिंग से रिलेटेड कोई मामला है, कोई आप HR डिपार्टमेंट में हैं, कोई आप पब्लिक रिलेशन के मामलात में हैं, तो ये आपका विजडम को डेवलप करेगा। आप बेहतरीन स्पीच कर सकेंगे, आप अपने आइडियाज़ को फ्लोट कर सकेंगे, आप एक्सपेंशन की तरफ जाएंगे, जो कि एग्जैक्टली आपके बहुत सारे मामलात को जो है वो डेवलप करने में आपको मदद देगी। नॉलेज जो है वो गेन कर सकेंगे, विजडम आपका जो है डेवलप होगा। आप अपनी स्पीच से, अपनी गुफ्तगू से, अपने दोस्तों के ताउन से बहुत कुछ जो है वो इस हफ्ते में डिस्कवर जो है वो इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो है वो आप कर पाएंगे, तो ये आपके लिए बहुत ही जो है वो ज़बरदस्त इंशाल्लाह ज़बरदस्त। मैंने पिछले हफ्ते जो है वो आपके लिए मंथली हॉरोस्कोप भी जो है वो अपलोड कर दिए थे, अगर आपने अभी तक नहीं देखे उसको ज़रूर देख लीजिए। आपके लिए इस वक्त बेहतरीन स्टोन जो है वो रूबी है, चूँकि सन जो है वो थोड़ा सा डेबिलेटेड। हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताता चलूँ, सन तीसरे घर में जो है वो डेबिलेटेड है, हबूत में है। यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है कि ये बिल्कुल ही पावरलेस हो गया, नहीं, बल्कि यहाँ पे ये नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो ज़्यादा देगा। तो आपको अपनी गुफ्तगू में एहतियात करनी है, आप इतनी फोर्स के साथ मत किसी चीज़ को इम्पोज कीजिएगा कि दूसरा ये महसूस करे कि ये मुझे बात मुझसे कर नहीं रहा बल्कि मुझे हुक्म दे रहा है। और ठीक इसी तरह आपके वालिद के साथ जो है वो कम्युनिकेशन करते हुए आपको मोहतात रहना है, आपने कोई यहाँ पर गलती जो है वो नहीं करनी। अपनी मामलात को इस तरीके से चलाइए कि पेरेंट्स के साथ आपका रिलेशनशिप जो है वो ख़राब ना हो। तीसरी बात, आप जब भी किसी गवर्नमेंट ऑफिसर से मिलने जाएं, जब भी किसी ऐसे पर्सन से मिलने जाएं जो कि बड़ी हाई फेम में है या माशरे में बहुत इज्जत रखता है या आपके वालिद के एज का है, तो यहाँ पे आपको अपनी टोन को जो है वो मुनासिब रखने की ज़रूरत होगी, अदरवाइज़ फिर यहाँ पर कुछ नेगेटिविटी आपकी तो जो है वो डेवलप हो सकती है। सो बी केयरफुल, आपने इस मामले में बहुत ही ज़्यादा जो है कोशिश करके इसको बेहतर करें। आपका इस वक्त पूरा फोकस होगा अपने रिलेशनशिप के ऊपर, उसको डेवलप करने के ऊपर ज़रूर कीजिए, लेकिन इस अंदाज़ में कि दूसरा आपके करीब आ सके, आपसे अपने दिल की जो है वो बात कह सके। तो बेहतरीन जम स्टोन जैसे कि मैंने बताया आपके लिए रूबी है, रूबी स्टोन आप बेयर कीजिए, वो सन के नेगेटिव इम्पैक्ट को क्लियर करेगा और इसकी जो पॉजिटिव एनर्जीज है वो आप तक जो है वो डिलीवर हो सकेंगी। बेहतरीन जम्सों के लिए आप हमारी वेबसाइट jawajam.com विजिट कर सकते हैं, ये व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके भी आप अपने लिए स्टोन जो है वो हासिल कर सकते हैं। सब कुछ आपके लिए जनरल है, इंडिविजुअल अगर अपने बारे में जानना चाहें तो भी व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके आप अपॉइंटमेंट जो है वो ले सकते हैं। हमारा अगला जोडिक साइन विर्गो, विर्गो वीकली हॉरोस्कोप 6 to 12 अक्टूबर, आपका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा? विर्गो, इस हफ्ते में आपके कैरियर, रोजगार, आपकी ख्वाहिशात की तकमील, आपका सोशल जो नेटवर्क है स्पेशली आपके बहन भाइयों के साथ, ये चीज़ें बहुत अहम होने वाली हैं। और आपके फाइनेंशियल मामला जहाँ पर आपका इस वक्त पूरी तवज्जो जो है जहाँ पर मरकूज़ है, ये चीज़ें आपके लिए जो है वो इसमें एक नया चेंज जो है वो आने लगा। इसके अलावा जो हमारी मैरिड ख़वातीन, बहनें, बेटियां, आपके मामलात में भी एक बड़ा ही ज़बरदस्त ट्विस्ट जो है वो मुझे नज़र आता है। तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बताता चलूँ, आपकी सहूलत के लिए एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए, वो लोग जिन्होंने ट्रेवल्स करने होते हैं या वीज़ा वगैरह अप्लाई करना है और कई ऐसे काम, उनके लिए मंथली हॉरोस्कोप जो है वो हम अपलोड कर चुके हुए हैं, चैनल पे मौजूद है, अगर आपकी नज़र से अभी तक नहीं गुजरा उसको देख लीजिए ताकि आपके लिए बेहतरीन रहे। और ये वीडियो देखने के बाद अगर आप दोबारा हमारे चैनल पे आना चाहें तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर पुश कर लीजिएगा। सबसे पहले तो मरकरी के हवाले से बात करूँगा, जो कि आपका अपना साइन लॉर्ड है, ये एक नेगेटिव नज़र बना रहा है मार्स के साथ, मार्स जो कि आपके जायचे के 11वें घर में जो है वो मौजूद है। दोस्त अब आपके साथ कुछ लेन देन के मामलात में जो है वो गड़बड़ हो सकती है, तो आपने बड़ा ही मोहतात रहना है।
कोशिश कीजिए कि आप इस हफ्ते में इनके साथ कोई लेन देन ना करें और कोई वादा वईद मत कीजिएगा ताकि बाद में शर्मिंदगी का जो है वो सामना ना करना पड़े। तरबी की नज़र जब भी होती है तो ये गड़बड़ करती है। अब चूंकि आपके जायचे के 11वें घर में मार्स इसके साथ तरबी की नज़र बनी है और मरकरी आपके जायचे के दूसरे घर में, तो आप अपनी ख्वाहिशात की तकमील करने के लिए या खुद को ज़हनी दबाव से निकालने के लिए जो है कुछ फैसले ऐसे कर सकते हैं जो कि आपकी फाइनेंशियल रिलेटेड हो, जहाँ पर आपको स्पेंडिंग कुछ ज़्यादा जो है वो करनी पड़ सकती है। सो बी केयरफुल, आपको बड़ी एहतियात के साथ अपनी गुफ्तगू, अपने लेन देन के मामलों को चलाने और बिलखसूस चेक वगैरह लिख के देने से आपको कतई तौर पे गुरेज करना चाहिए। दूसरी आपकी जो नज़र बनेगी वो होगा एक बहुत अच्छी नज़र वीनस की, इसी मास के साथ जो है बड़ी अच्छी नज़र बनेगी। वीनस जो कि तीसरे घर में मौजूद है, ये नज़र बना रहा है जो इट्स मीन के आपके नज़दीकी और दूर के दोनों सफ़र जो है वो बेहतर हो रहे हैं। आप अपनी फाइनेंशियल डिज़ायर को, अपनी मादी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए पूरे डिटरमेंट है, पूरी कोशिश करेंगे कि इसमें से निकल सकें और इसके लिए आप बेहद जो है वो कामयाबी के साथ अपना ट्रैवल जो है वो जारी कर सकें। कुछ सपोर्ट मिल सकती है आपको यहाँ पे इस हफ्ते में, जो कि आपके अपने बहन भाइयों की तरफ से होगी। नज़दीकी सफ़र आपके लिए वसीला ज़बर साबित होंगे। अगर आप कोई राइटर हैं तो आपको बेहतरीन राइटिंग करने का जो है वो मौका मिल सकेगा, और अगर आप कोई स्पीकर हैं, मोटिवेशन स्पीकर हैं, तो ये हफ्ता आपके लिए बड़ा ज़बरदस्त जो है वो होने वाला है। चूँकि स्पेशली मैं कहूँगा कि 7-8 से, चूँकि आपकी नज़र ऐसे वक्त पे बन रही है जब आपको पब्लिक इमेज जो है वो डेवलप होगा, लोगों में घुलने फिरने का आपको मौका भी मिलेगा और आपकी जो स्पीच होगी उसमें बड़ा ही जो है वो एक चार्मिंग होगी, एक ग्लैमर का जो है वो रास्ता आपको नज़र आएगा। कई एक नज़दीकी सफ़रों का मौका आपको मिल सकते हैं। पार्टनरशिप के हवाले से अगर आप कोशिश कर रहे हैं कुछ मुश्तरक मफादात में कुछ बेनिफिट्स लेने के लिए, उसकी इब्तदा करना अच्छा है। इसके लिए अगर आपके अलावा अगर आप कोई विरासती मामला जो है वो ज़ेरे गौर है, तो उसके लिए भी एफर्ट इस वक्त स्टार्ट करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जो है वो सूदमंद साबित हो सके। सो इट्स ए गुड टाइम जिसको कि आप यूटिलाइज़ कर सकें। फिर चूँकि वीनस और मार्स है, तो मैं ये भी कह सकता हूँ कि आपकी फ्रेंड लिस्ट में कुछ नए लोग जो हैं वो भी शामिल हो सकते हैं, और ये नए लोग जो हैं वो आपको कई गेट टुगेदर में या आपके कोई नज़दीकी सफ़र में आपके साथ जो है वो टकरा सकते हैं ये। अच्छा जी, इससे आगे चलें तो मरकरी की एक बेहतरीन नज़र जो कि आपका अपना रूलिंग प्लैनेट जुपिटर के साथ जो है बन रही है, जिसके बारे में मैं पहले भी जिक्र किया था आपसे कि जी आपके फाइनेंशियल मामला, आपके कैरियर रोजगार से मुतल्लिक मामला ये बहुत अच्छे इंशाल्लाह रहेंगे। आप अपने बिजनेस को एक्सपेंड करने की तरफ जा सकते हैं, कोई ऐसा फैसला जो है वो कर सकते हैं अपने कैरियर, अपने रोजगार के हवाले से जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा रहे। अच्छा, इसमें टाइमिंग का बहुत अमल दखल है, जहन में रखिएगा। ये नज़र तकरीबन 6 तारीख से बनना स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन आप इसको 7 से काउंट कीजिए। 7, 8, 9 तीन दिनों में आपने हर सूरत में, अगर ऐसा कोई एक्सपेंडेशन आप चाह रहे हैं, कोई तरक्की की राहें खोलना चाह रहे हैं, कोई नया एग्रीमेंट करना चाह रहे हैं, उसको लाजमी कर लीजिएगा। चाहे वो पार्टनरशिप में हो, चाहे वो आपका इंडिविजुअल हो, दोनों सूरतों में आपने उसको लाजमी जो है वो जब्ते तहरीर में जो है वो ले आना है। ये लाजमी क्यों है? लाजमी इसलिए है, इसके बाद मरकरी जो है, सॉरी जुपिटर जो है वो रेट्रोग्रेट हो जाएगा। 9 को ही सेकंड टाइम में ये रेट्रोग्रेट हो जाएगा, तो जब ये रेट्रोग्रेट होगा तो फिर ये आपके मामलात को लिंगर ऑन करवा सकते हैं, डिले में करवा सकते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता इतना खींच जाएगा चूँकि इसने फरवरी तक जो है वो रहना है। मैंने ये पूरी डिटेल जो है वो अपने मंथली हॉरोस्कोप में भी जो है वो डिस्कस की है, तो आप वहाँ से भी जो है वो देख सकते हैं। अब ये आपके सद तक कामयाब हो सकते हैं। इसका एक्चुअल दारोमदार जो है वो होगा आपके इंफरादी जायचा पे, जो आपका ज़ाती जायचा है, जिस तारीख को आप पैदा हुए, जिस साल में पैदा हुए, जिस लैटिट्यूड या लॉन्गिट्यूड यानी जिस जगह पे आप पैदा हुए, वो डिपेंड करेगा कि जुपिटर आपके जायचे में कैसा है। अगर आपके जायचे में जुपिटर और मरकरी जो है वो पॉजिटिव है, तो फिर ये समझ लें कि ये पॉजिटिव नज़र आपको बहुत कुछ जो है वो देखे जाएगी। जो हमारी मैरिड खवातीन हैं, उनके रिलेशनशिप जो है वो अपनी मदर इन लॉ के साथ बहुत ही बेहतर रहते हैं, मुझे नज़र आते हैं। आप इसको मज़ीद बेहतर करना चाहें तो अपने आदमी एक एमरल्ड वेयर कीजिए। अगर एमरल्ड वेयर ना कर सकते हो तो एक मुश्तरक है जिसको हम फिरोज़ा कहते हैं। फिरोज़ा आपके जुपिटर को भी जो है वो टैकल करता है, जो कि आपके फैमिली से भी मुतल्लिक है, घर सवारी प्रॉपर्टी की तब्दीली, खरीदो फरोख्त के मामलात, आपके शराकती अजवाजी मामलात को भी जो है वो टैकल करता है। तो ये स्टोन आपके लिए बेहतरीन रिजल्ट जो है वो आपको दे सकता है।
अदरवाइज मैं स्ट्रॉन्गली रिकमेंड तो मैं कहूँगा जी कि आप येलो सफ़ायर पहने, आप एमरल्ड पहने, आप उसके अल्टरनेट पे जो है वो फिर फिरोजा जो है वो पहन सके। ये दोनों जो है वो स्टोन आपके लिए ज़्यादा बेहतर। और बेहतरीन जेमस्टोन के लिए आप हमारी वेबसाइट jawajam.com विजिट कर सकते हैं या व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप अपने लिए स्टोन जो है वो ले सकते हैं। जो इसकी रेट्रोग्रेशन है, जो जिसको हम कहते हैं जुपिटर, इसकी रेट्रोग्रेशन ये कहती है कि आप अगर कोई घर सवारी या प्रॉपर्टी की तब्दीली का जो अगर कोई प्लान कर रहे थे तो उसको अब लिंगर ऑन करना जो है वो ज़्यादा बेहतर होगा। आप जिन भी प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं उन्हीं के ऊपर स्ट्रिक रहिए रेट्रोग्रेशन के बाद। जैसे कि मैंने कहा कि जुपिटर की नज़र मरकरी के साथ बन रही है तो आप इसको टाइम को जो है अवेल कर लें, उसके बाद स्ट्रिक रहिए। उसके बाद आपने जो है नए कामों के लिए जो है वो बहुत अच्छा ये टाइम नहीं होगा। सो उस तरफ इन्वेस्टमेंट करने की तरफ फोकस रहिए और कुछ महीने आपको इसको इसी के साथ जो है वो स्टिक ही रहना है और इसी को लेके चलना है कि जो भी आपने एग्रीमेंट्स पहले कर लिए होगा उनको पूरा करने की कोशिश कीजिए, उसी के ऊपर फोकस रहिए ताकि उसमें कोई जो है वो प्रॉब्लम ना आए। और ये चीज़ जब आप इसको कंप्लीट करेंगे तो चंद महीनों के बाद आप देखेंगे कि इसी चीज़ ने आपको फ़ायदा दिया। मुश्किल हालात आते हैं उसमें जो सस्टेन रहते हैं, जो बरकरार रखते हैं अपने वर्थ को, अपनी कमिटमेंट्स को, वो ही लोग जो है वो आगे बढ़ पाते हैं। तो ये आपके पास टाइम है। दूसरा, फैमिली को जो है अब आपको जो है वो तवज्जो ज़्यादा देनी पड़ेगी और अपने काम की निस्बत आपको फैमिली को तवज्जो ज़्यादा देनी पड़ेगी। अगर आप मैरिड हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ख्याल करना पड़ेगा अपनी मदर इन लॉ की मूड का, मूड स्विंग्स का, यहाँ पे आपको जो है थोड़ा सा काम करने की ज़रूरत है। दूसरी तरफ सातवें घर में सैटर्न बीत चुके रेट्रोग्रेड है तो डेफिनेटली यहाँ का ये पार्ट कहता है कि आपका मियाँ बीवी के दरमियान का जो मामला है उसको भी आपको जो है वो कवर करने की ज़रूरत है। मैं इसीलिए जो है वो बार बार जोर दे रहा होता हूँ कि आप आपको अपने इंफरादी जायचे की तरफ जाए वो जाना चाहिए। अपने बारे में कोई मुशावरत करना चाहे हो, चाह रहे हो, कोई मामला को डिस्कस करना चाह रहे हो तो व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप अपॉइंटमेंट जो है वो अपने ले सकते हैं। और जैसे कि मैं हर बार कहता हूँ, वीडियो से मुस्तफ़ीद होइएगा तो अपनी दुआओं में ज़रूर याद कीजिएगा। ये आपका अपना चैनल है, वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लिब्रा वीकली हॉरोस्कोप 6-12 अक्टूबर, आपका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा? लिब्राज, इस हफ्ते में बड़ी तेज़ी के साथ कुछ चेंजिंग्स आ रही हैं। हफ्ते की इब्तदा तो बहुत अच्छी नहीं है मैं कह सकता हूँ, लेकिन उसके बाद जैसे ही 7 तारीख शुरू होगी तो फिर सारी चीज़ें जो है वो आपके लिए पॉजिटिव होती चली जाएंगी। स्टार्ट में ऐसा क्या है, ये क्या डिस्कवरी हम कर सकेंगे इसको कि भी हम क्या चीज़ें ऐसी हैं जिसको हम अवॉइड करें और किन चीज़ों से हमें केयर करनी है, इसके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी दो गुजारिशात। मैंने पिछली वीडियो में एक तो आपको शमसी ग्रहण के बारे में बताया था, एक मैंने आपको कबरी हबूत के बारे में यानी कमर दरकब के बारे में बताया था। अगर आपने दोनों को अभी तक टैकल नहीं किया ज़रूर कीजिए, चूँकि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो साबित होगा। और बल्कि ये जब वीडियो आपके पास आएगी तो शायद आपके पास अभी भी मौका हो, क्योंकि जो कमरी डेबिलिटेशन है यानी कबरी हबूत है वो तो 4 तारीख को शुरू हो रहा है और माइट के 4 तक आपके पास आ जाए, नहीं तो 4, 5, 6, 3 दिन है, पहली फुर्सत में सदका जरूर दीजिएगा। कमर की अहमियत क्या है आपके जायचे? कमर आपके कैरियर रोजगार से रिलेटेड है, आपकी वे ऑफ अर्निंग से रिलेटेड है, और अगर ये डेबिलिटेड होगा तो इट्स मीन के कुछ बैरियर्स, कुछ हर्डल्स आपके सामने आएंगी, आपको रुकावटों और परेशानियों का सामना इसकी वजह से करना पड़ सकता होता है। हर महीने शर्फ़ कमर भी होता है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, और हर महीने कमर का हबूत भी होता है जो कि आपके लिए बहुत ही हार्मफुल यानी नुकसानदेह भी साबित हो सकता है। और स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि हमारी वो बहनें बेटियाँ जो कि मैरिड हैं, चूँकि 10वां घर आपकी मदर इन लॉ से रिलेट करता है, जिससे का हाकिम सियारा अगर हबूत में जाएगा तो फिर प्रॉब्लम डेफिनेटली आपकी तरफ जो है वो डाइवर्ट होगी, और मार्स यहाँ पे मौजूद है जो कि प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन जो है बना रहा है। और ख़ास तौर पे आपके हस्बैंड की जो या आपकी वाइफ की जो अपनी वालदा के साथ चपकलश चल रही है वो उनके मिजाज में तेज़ी का बायस, और उसका नज़ला आपके ऊपर भी जो है आ सकता है। सो इस मामले में आपको बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। इस हफ्ते की इब्तदा ही अतारद मरीख जो है वो तरबी के साथ हो रही है। मैंने पिछले बार भी इसके बाद थोड़ी सी बात की थी, आज भी थोड़ी सी बात कहूँगा। अपनी जज्बातियत पे कंट्रोल कीजिएगा, आपने कोशिश करनी है कोई गलत गुफ्तगू आपकी तरफ से ना हो, कोई ज़्यादती जो है वो ना हो। दूसरा, कैरियर रोज़गार के हवाले से और
ओवरसीज ट्रेवल हो गया या सुसाली दोकारब के साथ रिलेशनशिप के हवाले से आपको कदर मुहतात रहना है और वीज़ा वगैरह इस वक्त में जो है वो यानी 6 तारीख को अप्लाई करना कतई मुनासिब नहीं होगा। 6 के साथ 7 को भी जो है आप ऐड कर लीजिए। 8 तारीख को बहुत बड़ी चेंज वीनस और मार्स की जो है वो ट्राइन होगी, जिसको कि हम तसलीस कहते हैं। ये चीज़ आपको आगे बढ़ने में बहुत मदद देगी। आपकी माशी ज़रूरियात ना सिर्फ पूरी होंगी बल्कि आपकी इज़्ज़त वक़ार में भी इजाफा होगा और आपकी मदर लॉ के साथ और आपके शिकायत के साथ आपके रिलेशनशिप जो है ये भी बेहतर होते नजर आते हैं। अनएक्सपेक्टेडली सडन कुछ गेंस हो सकते हैं, दूसरों से व्यवस्था जो आपके मादी मफादात हैं वो पूरे होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही अहम है कि मार्स और वीनस जो है ये दोनों बुनियादी तौर पर तो अपोजिट हैं, लेकिन वीनस चूंकि मार्स के घर में मौजूद है और यहाँ पे मार्स अपने ही घर में मौजूद है एक प्लैनेट के साथ अगर नज़र बनाता तो फिर वो आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त हो। कहीं से कुछ तोहफे तहफ भी जो है वो आपको मिल सकते हैं, फाइनेंशियल गेन जो है वो आपको जो है वो हो सकता है, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आपको कारोबारी मामला में अपनी एफर्ट्स को बढ़ा सकते हैं बट फौरी गिनती जो है वो आपको नहीं होगी और आपका जो शरीककार या शरीक हयात है वो मामलात को आगे बढ़ाने में आपको मदद देगा। करेज मिलेगी आपको, स्ट्रेंथ मिलेगी, पावर मिलेगी जिससे आप अपने मामलात को जो है आगे बढ़ा सकेंगे। और फिर 8th को ही जो है वो मरकरी की एक जो है वो ट्राइन बन रही है, जिसको कि हम तसलीस कहते हैं, ये जुपिटर के साथ बन रही है, ये आपके लिए बहुत अच्छी है। मजहबी हवाला जात से इज्जत और शोहरत में जो है वो इजाफा होगा। इसके अलावा सुसाली दोकारब के साथ रिलेशनशिप जो है वो बेहतर होंगे। कोई ओवरसीज ट्रैवल या कोई लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल का जो है वो आपका प्लान बन सकता है। इसका मकसद कुछ रूहानी शख्सियात से मुलाकात भी हो सकती है या रूहानी अलूम के हसूल के लिए आप ट्रैवल कर सकते हैं, या फिर अगर आप हायर एजुकेशन ले रहे हैं, स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं तो इसमें भी आपको जो है वो फ़ायदा मिलेगा और आपका जो सोशल सर्कल है ये डेवलप होगा। आपके सिबलिंग चाहे आपके अपने हो चाहे वो आपके ससुराली सिबलिंग्स हो, दोनों के साथ आपका रिलेशनशिप जो है वो बेहतर होगा। और ये वक्त बैरून मुल्क सफ़र के लिए जो है वीज़ा अप्लाई करने के लिए भी बहुत अच्छा है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ, अगर आप वीज़ा अप्लाई करेंगे अब तो आपको थोड़ा सा पैशन का भी मुजाहरा करना है, चूँकि 9 तारीख को ही जो है वो जुपिटर रेट्रोग्रेड हो जाएगा। जुपिटर अगर रेट्रोग्रेड होगा तो इट्स मीन इस प्रोसेस को काफ़ी वो स्लो कर देगा। लेकिन ये भी एक चीज़ होती है कि आपने इब्तदा कब की। अगर आपने उसकी रेट्रोग्रेशन में जाके इब्तदा की तो फिर तो समझ लीजिए कि वो होगा ही नहीं, क्योंकि जब तक वो वापस नहीं आएगा उन डिग्रीज पे वो प्रोसेस को नहीं होने देगा, आगे नहीं बढ़ने देगा। और अगर आपने उसको पहले कर लिया और वो रिवर्स हो रहा है तो फिर भी आपके मामला स्लो सही, लेकिन इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो है ये चलते रहेंगे। और मरकरी के साथ इसकी नज़र बनना इट्स मीन के आपकी सूझबूझ में इजाफा होना, आपका विजडम जो है डेवलप होना, आपको बेहतरीन मशावरत और बेहतरीन मदद मिल सकेगी अपने ऐसे दोस्तों के साथ जो कि मज़हब से रिलेटेड होंगे, जो रूहानी प्रीचर हो सकते हैं या कोई स्पिरिचुअल हीलर हो सकते हैं, या आप किसी होली प्लेस का विजिट करके भी अपने लिए बहुत कुछ जो है वो गेन कर सकते हैं, अपनी मुश्किलात पे जो है वो काबू पा सकते हैं। बिलखसूस अगर कोई आपके मामला जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के हवाले से हैं, अगर कोई स्पिरिचुअलिटी के हवाले से हैं, अगर बैक एंड माइंड पे कुछ मामला चल रहे हैं तो उसमें इंशाल्लाह आपकी बेहतरी आएगी। और ये टाइम आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल जो है वो इंशाल्लाह जो है वो साबित होने वाला है। तो ये वो टाइम है जिसको कि आप जो है प्रॉपर तरीके से अगर कैप्चर करने की कोशिश करें तो आपको बहुत बड़े फवायद जो हैं वो इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो है मिल पाएंगे। अब जुपिटर की रेट्रोग्रेशन पे आऊँ तो ये आपके नामे घर में हो रही है। इससे क्या होगा कि 9 तारीख के बाद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो आपके कोई लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के मामला वो थोड़े से डिले होंगे, आपका थोड़ा सा गैप बढ़ेगा, बिलखसूस जो है वो अपने सुसाली जोकारब के साथ और बिलमूम आपके अपने बहन भाइयों के साथ भी यहाँ पे आपका थोड़ा सा गैप बढ़ता नज़र मुझे आता है। और अगर आप इस हवाले से बैरून मुल्क ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो उसमें भी कुछ थोड़े से बैरियर कुछ रुकावटें आपके सामने आ सकती हैं, चूँकि 6 घर में ऑलरेडी सेटर्न आपका रेट्रोग्रेड है तो आपके वो एनिमीज जो कि आपकी फैमिलीज में से थी या आपके कोई मजहबी अगर मुखालफिन थे तो यहाँ पे आप इनको पीछे हटता देखेंगे। आप इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगले दिनों में जो है वो ग्रो करें। सन ऑलरेडी आपके फर्स्ट हाउस में मौजूद है, सन जब फर्स्ट हाउस में मौजूद होता है तो इज्जत वकार से जो है परवरदिगार आपको नवाजता है। और अगले दिनों में सन ने अगले वीक में ही शायद जो है वो सन जो है वो ट्राइन बनाएगा जुपिटर के साथ, तो आपकी इज्जत वकार में भी इजाफा। अभी सिर्फ
जो है इस मामले को अगर हम देख लें तो आपकी गुड लक पूरे अरूज पे होगी, आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिल सकते हैं, अपने हाथ में एक रूबी पहने इस वक्त, और गवर्नमेंट सेक्टर से आपको बड़े फायदे मिल जाएंगे, नेम फेम आपका जो है वो बढ़ेगा। ये टाइम आपके लिए बहुत ही अच्छा जो है वो इंशाल्लाह साबित हो सकता है। यहां पे एक चीज बहुत अहम है और वो है कि आप सन यहां पे होता तो डेबिलिटी, फिर आपको फायदा जो है कैसे, यहां पे आपको ये मोतदिल करेगा और मरकरी जो इसके बिल्कुल साथ साथ चल रहा है आपकी सूझबूझ में इजाफा करे, आपकी वॉइस, आपकी एक्टिविटीज, आपकी पर्सनैलिटी में ग्रो होगा, ग्लो होगा, दोनों चीजें जो है वो आपको इंशाल्लाह यहाँ पे देखने को मिलेंगी और आपकी इज्जत वकार में इजाफा करने के लिए आपका जो हल्का अहबाब है, जो दोस्त अहबाब है वो आपके साथ शामिल होंगे और आप अपने टारगेट्स को जो है वो अचीव कर सकें। दैट्स वाई मैंने आपसे कहा कि अपने हाथ में जो है वो एक रूबी पहनी है। बेहतरीन जेमस्टोन के लिए आप हमारी वेबसाइट jawajem.com विजिट कर सकते हैं या व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके भी आप अपने लिए स्टोन जो है वो आप हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे एक चीज़ और बहुत ही अहम है, रूबी इस वक्त आपकी न सिर्फ इज्जत वकार बल्कि आपकी गुड लक में भी जो है इजाफा करेगा। आप जिन चीज़ों के ऊपर टारगेटेड थे, जिन पर फोकस थे कि ये आपने करनी है, उनको इंशाल्लाह जो है वो आप कर पाएंगे। मैंने सारी चीज़ें खोल खोल के आपके सामने रख दी हैं, अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से मामला को प्लान करते हैं। परवरदिगार आपका हामी नासिर हो। वीडियो के बारे में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा और दोबारा हमारे चैनल पर आना चाहें तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर पुश कर लीजिएगा। हमारी अगला जोडिक साइन स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो वीकली होरोस्कोप 6-12 अक्टूबर, आपका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। स्कॉर्पियंस उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, यकीनन आपने कमर दर अकरम का सदका दे दिया होगा। अगर आप हमारी इस जो है वो चैनल की फैमिली का पार्ट है तो डेफिनेटली आपको कम्युनिटी सेक्शन में इसका नोटिफिकेशन मिल गया होगा। अगर आपको नहीं मिल रहा कि कमर दर अकरम कब है तो यकीनन आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब करके बेल बटन नहीं पुश किया हुआ, पहली फुर्सत में इसको कीजिए, यह आपके लिए बहुत अहम है। और 2 किलो चावल आटा या दूध का सदका दीजिए ताकि आप परवरदिगार की अमान में रहें। अभी जो है वो हमने देखा कि नवें घर का आकम अभी में गया और नवें घर में ही मरीज जो है वो मौजूद है, सो डेफिनेटली ये सोशल जो कारों के साथ कुछ चपकलिश को जो है वो शो करता है। यह बैरून मुल्क सफ़र के रास्ते में रुकावट या आपकी हायर एजुकेशन स्पेशलाइजेशन में थोड़ा सा बैरियर को जो है वो शो करता है, तो आपके लिए लाजमी होता है कि इन चीज़ों को फोकस करें ताकि आप जो है वो ग्रो कर सकें और जो बैरियर्स जो आगे दरमियान में एक जो जिसको हम कहते हैं चलते चलते एक खाई आ गई तो उसमें से आराम से जो है आप गुजर सकें। इस हफ्ते में जैसे कि मैंने पिछली बार भी इस पर थोड़ी सी बात की थी, मरकरी और मार्स की जो है वो एक स्क्वायर है, मैं स्ट्रॉन्गली कहूँगा कि अपनी वर्क प्लेस पे अपने सोशल यूकारों के साथ किसी भी किस्म की बहसों तकरार से जो है वो ग्रेज कीजिएगा, जॉब स्विच मत कीजिएगा इस वक्त में, ये आपके लिए अच्छा नहीं। अगर ऐसा कोई इरादा है तो उसको भी थोड़ी देर दिनों के लिए प्रलॉन्ग कीजिए, अगले दिनों में आपको इसके अच्छे मौके जो है वो इंशाल्लाह जो है वो मिल रहे हैं। वीनस 8 तारीख को जो है वो एक ट्राइन बनाएगा मार्स के साथ जो कि नामे घर में ही मौजूद है, वीनस जो कि फर्स्ट हाउस में मौजूद है, तो ये आपके लिए बहुत कुछ जो है वो बेनिफिट्स दे रहा है जो कि ओवरसीज से मिल सकते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का अगर आप बिजनेस कर रहे हैं उसमें आपको फ़ायदा मिल सकता है, या आपके वर्क प्लेस पर जो है वो आपको आपकी सलाहियतों को एडमायर किया जाएगा, आपको यहाँ पे बेनिफिट्स जो है वो मिल सकते हैं। कुछ आपके लाशौरी तौर पे जो आपके जहन में आइडियाज़ थे उनके ऊपर आप जो है वो एक्टिव रोल प्ले कर सकेंगे जिससे कि आपको अपने मदी मफादात के असूल में जो है वो कामयाबी मिलेगी। चूंकि वीनस है तो आपके शरीक हयात या शरीक कार के साथ भी रिलेशनशिप जो है वो बेहतर होंगे, मैरिटल लाइफ में कुछ चेंज जो है वो आ सकता है और इसमें एक अहम रोल जो है वो आपके सुसाली जोकार भी जो है वो अदा कर सकते हैं, और आप अपनी मियाँ बीवी दोनों या फिर आप अपने किसी पार्टनर के साथ मिलके कोई लॉन्ग डिस्टेंस कोई स्पिरिचुअल होली प्लेस का जो है वो विजिट करने का प्लान भी इसमें बना सकते हैं। मरकरी जो है वो टाइम बना रहा है 8 तारीख को, आप इसको 7, 8 और 9 3 दिन जो है वो काउंट कर सकेंगे, ये आपके लिए बहुत ही एक ज़बरदस्त चीज़ बन रही। चूँकि अब मरकरी बना रहा है जुपिटर के साथ ट्राइन जो कि ऑलरेडी आपके जाइचे के 8वें घर में और मरकरी के घर में ही जो है मौजूद है, आप अपनी डीप थॉट्स को जो है वो आगे लेके चल सकेंगे,
आपकी जो स्पिरिचुअल पावर है वो जो है वो बेहतर हो सकेंगी, आपको नए आइडियाज़ जो है वो मिल सकेंगे, आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को बेहतर बनाने के लिए कोशा होंगे जिसमें कि आपको जो है वो कामयाबी भी मिलेगी और एन मुमकिन है कि आप अपने कोई नए आइडियाज़ को फ्लोट करने के लिए जो है अपनी इंट्यूशन पावर को जो है उसको इस्तेमाल करें। यहाँ पे मैं आपको एक थोड़ी सी टिप देता चलूँ कि इस वक्त में जो है वो 7-8-9 को जो आपको ख्वाब आएंगे, जो आप ड्रीम्स देखेंगे, उनकी बहुत ही ज़्यादा अहमियत होगी और ये आपको कुछ वे आउट मिलेगा आपके हेल्थ सेक्टर में, आपके रुके हुए पैसों के मामले में, आपके विरासती मामलात में, और अगर आपके कोई टारगेट्स हैं, कोई गोल्स हैं, उनको आप कैसे अचीव कर सकते हैं, इसमें आपको जो है वो मदद मिलेगी। यकीनन ये कोई स्पिरिचुअल हेल्प है, जो है स्पिरिचुअल हेल्प है आपकी गॉड की तरफ से, परवरदिगार की तरफ से। सो मैं कहूँगा कि इस वक्त को प्रॉपर तरीके से जो है वो यूज़ करने की कोशिश कीजिएगा, अपनी हाजात को जेन में रख के सोएंगे तो इंशाल्लाह आपको उसके बारे में बहुत अच्छे जवाब जो है वो भी मिल पाएंगे। एक्सपेंशंस हैं, आप अपनी कारोबार को, अपनी फाइनेंशियल पोजिशन को किस तरह ग्रोथ दे सकते हैं, कैसे बेहतर जो है वो कर सकते हैं, और अगर बच्चों से रिलेटेड कोई आपके मामला जो है वो डिस्टर्ब हुए हुए हैं या आपकी एजुकेशन स्केल 12 से 14 की डिस्टर्ब हो रही है तो उसमें से भी निकलने में कुछ आपको जो है वे आउट मिल सकता है। अलबत्त 9 तारीख के बाद के हालात कुछ चेंज हैं, फिर आपके 8वें घर में जुपिटर जो है वो रिवर्स हो जाएगा और फिर ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक होगा। अगले दिनों में आप जो है कुछ प्रॉब्लम का शिकार हो सकते हैं अपने फाइनेंस के मामले में, अपने बच्चों से मुतलका मामला, एजुकेशन से मुतलका मामला। मैंने इन तमाम सूरत हाल को जो अपनी मंथली थी हमारी अक्टूबर 2024 की वीडियो, मैंने उसमें डिटेल के साथ जो है इसको डिस्कस किया है, तो अगर आप वहाँ पे देख लें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। बल्कि मैंने उस वीडियो में आपके लिए एक ख़ास टिप भी जो है वहाँ पे डिलीवर किया, ज़रूर देखिए। अगर पर्सनालिटी ट्रेड्स को अप करना चाहें तो कॉरल यानी कि मरजान पहनिए या गार्नेट पहनिए, और अगर आप अपनी फाइनेंशियल पोजिशन को अगले महीने जो कई महीने तक आपकी डिस्टर्ब होने जा रही है उसको बेहतर करना चाहते हैं तो फिर आपके लिए ज़रूरी होगा कि अपने हाथ में एक जर्द पुखराज पहन लीजिए यानी कि येलो सफ़ाए। ये आपके लिए बेहतरीन मदद जो है परवरदिगार की तरफ से जो है वो होगी, चूँकि परवरदिगार ने इसमें जो खवास रखे हैं उसका बेनिफिट आपको जो है मिल सकेगा। बेहतरीन जमसों के लिए आप हमारी वेबसाइट jawajam.com विजिट कर सकते हैं या व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करके आप अपने लिए बेहतरीन स्टोन जो है हासिल कर सकें। मैं बताता चलूँ, मैं कई बार इस बात पर बात कर चुका कि ये सब जनरल होता है, इंडिविजुअल अगर आप अपने मैटर्स को डिस्कस करना चाहें, अपने मामलात को हल करना के लिए कोई वे आउट चाहिए, या पहले आपने उसको डिफाइन करना है कि प्रॉब्लम क्या है और किस तरीके की है, तो भी आपके लिए ज़रूरी होगा कि आप जो है वो इंडिविजुअल होरोस्कोप की तरफ आइए, वहाँ पे आपको उसकी मिलेंगे सॉल्यूशंस मिलेंगे, आइडेंटिफिकेशन होगी प्रॉब्लम क्या है, क्यों है, और उसको आप किस तरीके से जो है वो बेहतर कर सकते हैं। ठीक इसी तरह इंडिविजुअल जेम थेरेपी के लिए भी आप व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके अपने लिए अपॉइंटमेंट जो है वो ले सकते हैं। वीडियो के बारे में अपनी राय से जरूर आगाह किया करें, ये आपका अपना चैनल है, और अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ सब्सक्राइब कीजिए, तो बेल बटन और फिर ऑल को जरूर जो है वो चूज़ कीजिएगा।